हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, दिस इज अहसान। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। सो वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। आज का जो कंटेंट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सो पेपर्स ख़त्म हो गए और सो वी आर फ्री नाउ। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय। एंड सीरियसली आज की जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा फील हो रही है। अगर आप लोग लाहौर से हो तो यू कैन टेल मी कि आप लोगों को कितना फील हो रहा है। तो अभी दोस्त आ रहे हैं, फिर चलते हैं, और दोस्त ने नई गाड़ी ली है। सो उनके ऑप्शंस भी बताएंगे और उनके जो मॉडिफिकेशंस है वो भी बताएंगे। अभी आते हैं दोस्त, वो नीचे आ रहे खड़े हैं, तो देखते हैं। ओके बाय। These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love into peace and gloves. Now you got a deal right now. हेलो बॉयज। ओके, सो अभी हम इस टाइम जा रहे हैं और हम इस टाइम दो लोगों को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, और एक रहमान को मिस कर रहे हैं और एक जहांगीर को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। अच्छा, आई थिंक जहांगीर के साथ आप लोगों की कोई बीमारी हुई है, तो इस वजह से आई थिंक आप लोग मिस नहीं कर रहे, बट आई एम मिसिंग हिम सो मच। वो नहीं कराया भाई, जहांगीर निकला। अच्छा, जहांगीर ने एक सेकंड यहाँ पे रोको यार, मैंने एक चीज़ लेनी है। यहाँ पे एक रोको, मैंने चीज़ लेनी है। Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. This you let it go, I can let it go. This you let it go, I can let it go. You think I'm too much? जितना भी गेप था उसमें हमने स्नोकर भी खेला, यूनिवर्सिटी के सारे काम भी किए, और सारे एक्टिविटीज़ करने के बाद फिर दोस्त का फ़ोन आया कि जाते हैं, तो हमने उनसे ट्रीट मांगा है। तो अब हम आगे फर्दर जाते हैं शहनशनवारी के अंदर, और मैं आपको ज़रूर रेकमेंड करूँगा, ख़ासकर लाहौरियों को, कि आए शहनशनवारी का जो भी खाना होता है वो टेस्ट करें। बहुत मज़े का है। लिटरली लास्ट टाइम भी हमने दोस्त की बर्थडे पे खाया था, और इस टाइम फिर जो ट्रीट हम खाने जा रहे हैं वो भी दोस्त की तरफ से ही ट्रीट है। तो अब फर्दर देखते हैं क्या होता है। Ding dong, you just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Ding dong, you just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Smoke up, that's in the blem. Free up the guys, then dip out the ends. Jump in the ride, then burn out the rims. Don't stop, don't coach, the boy that I'm in. Now we doing the block, hoodie up for events. Skin kept close, cause you plotting on them with the tits on 10. Batch in the back, that's on tap, all ready to go and jump in. Ding down, you just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Ding down, you just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. ये मेरे दोस्त वो भाई वो कर लो यार, आपके वेटर्स का इशू है, मेरा तो नहीं इशू कि अभी आप मुझे कह रहे हैं कि तो भाई इतना रश हो गया है ना शहनशनवारी पे कि यकीन करें, हम आए यहाँ पे, हमने पहले ही रिजर्व किया था कि हमने यहाँ पे बैठना है अंदर इंडोर, ठीक है। लास्ट टाइम हम आउटडोर पे बैठे थे, अब आज हम इंडोर पे बैठना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे ये लोग आई थिंक दोस्त की बीमारी हो गई है। भाई आप वीडियो पे आ रहे हो ना, आप अलाव करें। हाँ, क्यों जगह नहीं दे? 12-15 मिनट 20 मिनट वेट हमें कहा कि ये फ्री हो गए। जब हम यहाँ बैठे, अभी हमें बैग से उठाया जा रहा है, ये तो फिर ये बता रहे हैं ना कि आपसे रिक्वेस्ट हो रहा है, ये रिक्वेस्ट आप उनसे क्यों नहीं करेंगे? कहते मैंने उनसे सवाल किया, मैंने कहा हमारे से किसी को भी। ओके, तो जनाब हम यहाँ शहनशनवारी पे आए, ठीक है। आते ही इनकी बीमारी हो गई है, ठीक है, किसी मैनेजर के साथ, सही है। तो अब फर्दर जहांगीर बताएगा कि दरमियान में क्या हुआ, तो उसके बाद क्या हुआ, अब भाई ने क्या कहा था, ठीक है। अब फर्दर जहांगीर बताएगा। एक नंबर फसाद की जड़। गजब बेइज्जती है। देखिए मेरी बात सुनो, अगर हकीकत की बात हो जाए, मेरी बात सुनो, अगर सुनो मेरी, मैं पहले जहांगीर का सुनो तो सुनो।
देखिए हमें कहा गया है कि इसकी स्टोरी लंबी है, प्रिसाइज करवा। कोई बात नहीं, बता लड़कर आ रहा है, वो बेचारे फ्री में कहवा पिलाकर हमें भेज रहे हैं, कन्विंस कर रहे हैं। अभी हमें जो कन्विंस करने के लिए कहवा फ्री में पिला रहे हैं। कहवा क्या है भाई, 50 रुपए का कहवा नहीं है। बहुत तेज हो रहा है। अब कन्विंस क्यों हो गए? तुम तो जा रहे थे, इलियास जुम्बा में नहीं जा रहे थे। जाओ यार जहांगीर, तुम क्यों नहीं जा रहे? नहीं जाओ यार, जाओ यार, हम सब का मूड। मैं तो दही के साथ रोटी खाऊंगा। ओके जी, तो फाइनली हम आ गए हैं क्रिकेट ग्राउंड पे। और देखो हमने खाना खाया, खाना खाने के बाद हम सीधा डायरेक्ट ग्राउंड पे आए। हमने ग्राउंड बुक किया और अब हम क्रिकेट खेलेंगे, उसके बाद एंजॉय करेंगे सही क्रिकेट। तो अब हम खेलेंगे क्रिकेट यहाँ पे। देखो खाना खाने के बाद अगर आपने अपने हेल्थ को मेंटेन करना है ना, तो यू नीड टू हैव सम स्पोर्ट्स, राइट। तो अपना साथ साथ में जो मेंटल हेल्थ है उसके ऊपर भी काम करना होगा, फिजिकल हेल्थ के ऊपर भी काम करना होगा। Never drop the ball, I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care what a critic got to say, I got 'em picking up the pieces. That to me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show them how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play the same. Moving fast, already gone, yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog, just let me relax. Stop assuming what we doing, keep it moving, what we doing. Cause it can get bigger, cause it can please don't play no games with me, I promise I'm too much. Ay, I can never let up even if you had enough. Ay, this ain't for the faint of heart, we always playing rough. I had enough, it ain't luck. I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to beat this submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance ain't coming off track, no. Now when they ask what's the motive, don't talk like the show 'em. They all about to see what I mean in the moment. I gotta keep going, I'm shaking the dice and they're keeping it rolling. They already know. Ain't got no other plans, you don't need to understand. Ay, we on overtime, you don't need to. यार सीरियसली बहुत थक गए और मैं यहीं पे अपना व्लॉग ख़त्म कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा खेला, एनर्जी ख़त्म हो गई है। सो आई वांट टू एंड माय व्लॉग फ्रॉम हियर। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म कर